साथियों नमस्कार। औषधियों की वृक्ष की श्रृंखला में बहेड़ा सुप्रसिद्ध त्रिफला का एक घटक है। देसी वनस्पति में इसका प्रमुख स्थान माना जाता है। चूना प्रधान भूमि में जहाँ पानी न रुकता हो, इसकी बढ़वार और पैदावार बहुत अच्छी होती है। ये दो प्रकार के होते हैं, छोटा बहेड़ा, बड़ा बहेड़ा। बहेड़े के वृक्ष काफ़ी ऊंचे मोटे होते हैं। इसकी ऊंचाई 30 से 60 फुट तक, कभी कभी इससे भी अधिक होती है। यह काफ़ी घना होता है, महुए के पत्ते की तरह 3 से 6 इंच लंबा, कुछ गोलाई युक्त चौड़ा होता है। फरवरी मार्च में बहेड़े के पत्ते झड़ जाते हैं, फिर पत्तों के निकलते ही इसमें फूल भी आने लगते हैं। इसके विविध नाम संस्कृत में विविधि, कलिदुम, अक्ष तथा कर्षफल आदि, बहेड़ा, भैरा आदि लैटिन में टर्मिनेलिया बेलिरिका है। गुणधर्म: बहेड़ा हल्का, खुश्क, कासाय, मधुर, उष्णवीर, त्रिदोष सामक, धातुवर्धक व पोषक, दीपन, रक्त स्तंभक, वेदनाहारी, आँखों व बालों के लिए हितकर है। यह श्वास, खांसी, जुखाम, गले के अवरोध, स्वरभंग आदि, अग्निमंद, कब्ज, प्यास, उल्टी, बवासीर, उदर कृमि, नाक के विकार तथा रक्त रोगों में उपयोगी है। बहेड़े का अधपका फल कब्ज को दूर करने वाला रेचक होता है तथा परिपक्व फल ग्राही और दस्त व पेचिश में लाभकारी है। नए उसी वर्ष के बड़े बड़े हरे व पीले रंग के मिश्रित फल लेना चाहिए। प्रयोज्य अंग: बहेड़े के फल का छिलका तथा फलों की गिरी मुख्य रूप से औषधीय प्रयोग में लिया जाता है। मात्रा: 1 से 3 ग्राम तक फल का छिलका विविध प्रयोग तथा उपयोग में आता है। खांसी, श्वास, स्वरभंग आदि में बहेड़े के फल को मंद आग में इस प्रकार भूनें कि ना तो वह कच्चा रहे और ना जलने पाए। फिर इसके छिलके का एक टुकड़ा लेकर मुंह में दबा लें। ज्यों ज्यों इसका रस घुलकर अंदर जाएगा, त्यों तो कफ ढीला होकर खांसी दमा में राहत मिलेगी, आवाज़ भी की खराबी भी दूर होगी। प्रयोग नंबर 2: फलों के छिलके 100 ग्राम लेकर तवे पर रखकर धीमी आंच में भून लें। फिर इसको कूट पीस कर छान कर चूर्ण बना लें। इस चूर्ण में 5 ग्राम नौसादर तवे पर भुना हुआ चूर्ण भी मिला लें। बस दवा तैयार हो गई। इसको खरल में भली भांति घोंट कर तवे में रख लेना चाहिए। मात्रा: 1 ग्राम से 2 ग्राम तक प्रातः साय शहद के साथ चाटना चाहिए। इससे खांसी तथा दमे के लिए परम उपयोगी है। बालों का झड़ना, असमय पकना: बहेड़े के छिलके का चूर्ण बनाकर रखें। प्रतिदिन रात में 2 चम्मच चूर्ण 1 कप या आधा गिलास पानी में भिगो दिया करें। 10-15 मिनट नहाने के पहले सिर पर धीरे धीरे मलें। कुछ दिनों तक नित्य प्रयोग ऐसा करने से बालों का असमय गिरना रुक जाता है। बहेड़े के बीजों की गिरी को निकालकर कोलू में इसका तेल निकलवा लें। यह तेल बड़ा उपयोगी रहता है। इस तेल का चौथाई नारियल का तेल अथवा तिल का तेल मिलाकर इसका प्रयोग सिर के बालों पर धीरे धीरे मलें। इससे असमय बालों का झड़ना, पकना, रूसी, फयास आदि में फ़ायदा होता है। यह तेल कांतिवर्धक भी होता है और मुहासे में लाभकारी होता है। रात में सोने से पूर्व थोड़ा सा तेल मुंह पर मल लिया करें। बहेड़े का मुरब्बा भी बहुत फ़ायदा करता है। इसका मुरब्बा बनाने की विधि जिस तरह आंवले का मुरब्बा बनाते हैं, उसी तरह इसका बनाने की विधि है। रोगियों को प्रतिदिन 1-2 आंवले का
फल मुरब्बा वाला खाना चाहिए। यह खांसी, श्वास, उदरवात के रोगियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, अच्छा लाभ करता है। यह शक्तिवर्धक होता है। यदि किसी का गला खराब हो तो कंठ निर्मल वटी बना लेना चाहिए। उसकी विधि इस प्रकार है। बहेड़े के फल का छिलका, अनार का छिलका लेकर अलग अलग तवे पर भूनें। दोनों छिलके 25-25 ग्राम होना चाहिए। इनको भून कर रख लें। यवक्षार 25 ग्राम, छोटी पीपल 25 ग्राम, काली मिर्च 10 ग्राम, इन सबको महीन चूर्ण बना लें। फिर 150 ग्राम चीनी अथवा 200 ग्राम गुड़ की चाशनी बना लें। इस महीन चूर्ण को इस चाशनी में गोलियां बना लें। गोली अगर चिपचिपाती हैं तो इसमें मुलहटी का चूर्ण भी मिला लें। 5 से 10 गोली नित्य प्रति इसका सेवन करने से स्वरभंग, आवाज़ मधुर हो जाती है। कफ, खांसी, जुखाम आदि में अच्छा लाभ होता है। यह गले के लिए परम उपयोगी औषधि होती है। इसका वृक्ष का तना मोटा होता है। इसकी लकड़ी अच्छी होती है। यह वृक्ष, इसका पत्ता भी बहुत अच्छा होता है। इसकी छाया बहुत घनी होती है। गर्मियों में इसकी छाया में बैठने से लू लपट भी नहीं लगती है। यह क्योंकि यह त्रिफला का एक घटक है। इसका सेवन करने से मनुष्य को अनजाने लाभ मिलते हैं। धन्यवाद।